ये औषधि बन रही है, इसका नाम है ड्राई कोर। ये इन्फ्लुएंजा के लिए बहुत अच्छी होती है। ये जो औषधि है वो इन्फ्लुएंजा में बहुत अच्छा काम करती है। बुखार हो, काली खांसी हो, बहुत भयंकर वाली सूखी खांसी हो, ऐसी खांसी जिसमें खांसते खांसते आदमी गिर पड़े, इस टाइप की खांसी के लिए भी अमृत ये दवा। बुखार चाहे जितने दिनों से रहता हो, छोड़ ना रहा हो, टाइफाइड हो, मलेरिया हो, इन्फ्लुएंजा हो, सर्दी जुकाम, खांसी, श्वास, उन सब में बहुत अच्छी दवा। कोविड के समय हम लोगों ने इसको बनाया था, बहुत अच्छा रिस्पांस रहा। ऑक्सीजन लेवल भी तुरंत एक ढक्कन पीने से ऑक्सीजन लेवल 2-4 पॉइंट बढ़ जाता था। ये बहुत ही अच्छी औषधि जिसका नाम है ड्राई कोर। आज इसका निर्माण होता हुआ माता जी हैं, आग लगा रही हैं, पिताजी खल्लर से कूट रहे हैं औषधियों को और इसमें डाल रहे हैं, कूटते जा रहे हैं। इसमें बहुत सारी औषधियाँ हैं, बहुत सारी। गिलोय भी है, काकड़ा सिंगी भी है, रुसाव भी है, काली मिर्च, मुलेठी, दालचीनी, बहुत सारी औषधियाँ हैं। हम लोग बना रहे हैं ड्राई कोर सिरप।